आपके बच्चों से जुड़ी ये बड़ी खबर है कफ सिरप वाले कांड की, जिसने पूरे देश में खतरे की घंटी बजा रखी है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में जहरीले कफ सिरप का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। एमपी में अभी तक 19 बच्चे दम तोड़ चुके हैं, जबकि राजस्थान में 4 बच्चों की मौत हुई है और इसी बीच 2 और कफ सिरप के सैंपल को संदिग्ध पाया गया। ऐसे में प्रश्न है कि आखिर बच्चों के कफ सिरप में जहर कौन घोल रहा है और इसके तार कहां तक जुड़े हैं। थोड़ा बीमार पड़ा था वो, तो परासे ले गए तो उसका इलाज करने की किडनी प्रॉब्लम बताया। जहरीले कफ सिरप से बच्चों को बचाओ। कोल्ड ड्रिप सिरप से ही बच्चे की मौत हुई है। जहरीली दवाओं का कारोबार कहां तक जुड़ता? शायद ही कोई ऐसा घर हो जहां कफ सिरप की बोतल ना आती। जिस भरोसे के साथ हम और आप कफ सिरप लाकर बच्चों को पिलाते हैं, उसमें दवा नहीं बल्कि जहर, जो मध्य प्रदेश से लेकर बच्चों की जिंदगी ले लिया। सबसे पहले आपको बताते हैं कि आखिर कफ सिरप वाली दवा जहर कैसे होगी। दरअसल बच्चों की दवा को मीठा बनाने के लिए फ्लेवर वाला सॉल्वेंट का इस्तेमाल होता, जिसे एथिलीन ग्लाइकॉल यानी ईजी और डाई एथिलीन ग्लाइकॉल यानी डीईजी कहा जाता। ईजी और डीईजी रंगहीन और गंधहीन एल्कोहल। ईजी डीईजी का इस्तेमाल पेंट ब्रेक फ्लूइड में होता। स्याही बॉल पेन में भी इसका इस्तेमाल होता। दवाओं में ईजी डीईजी की मात्रा 0.1% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, लेकिन कोल्ड ड्रिप जैसी दवा में तय मानक से कहीं ज्यादा पाई गई। तमिलनाडु में कोल्ड ड्रिप बनाने वाली श्रेसन कंपनी इसी तरह का सिरप जहर बनाकर अस्पतालों में सप्लाई करती रही, जो बच्चों की मौत की वजह बनी। इसी तरह का मामला गुजरात से भी सामने आया। गुजरात में 2 कंपनियों के सिरप में जहरीला पदार्थ पाया गया। सरकार ने जो कप सिरप जो बनाती कंपनियां हैं उसकी जांच पड़ताल शुरू कर दी है। यहाँ पे ये जो कप सिरप है वो बन रही थी। फिलहाल यहाँ पे अधिकारियों द्वारा जांच की गई कि इसमें डीईजी का जो प्रमाण है वो सबसे ज़्यादा था और ये जो कंपनियां हैं वो बनाती थी। साथ में यहाँ के मध्य प्रदेश फूड एंड ड्रग्स विभाग और अहमदाबाद गुजरात के फूड एंड ड्रग्स विभाग द्वारा संयुक्त ये कार्रवाई की गई है। फिलहाल यहाँ से 14 नमूने मध्य प्रदेश भेज दिए गए हैं, 13 नमूने और लिए गए हैं। फिलहाल यहाँ पे सरकार ने दोनों कंपनियों पे प्रतिबंध लगा दिया है। साथ में इस बैच में जितनी भी दवाई बनी थी उसकी जांच पड़ताल शुरू कर दी है। इन्हीं दवाओं के चलते न जाने कितने घरों के चिराग बुझ गए, खुशियां उजड़ गई। घर में कल तक जहां बच्चों की आवाजें गूंजा करती थी, अब वहां मातम का माहौल है। परिवार की आंखें अपने लाल को ढूंढ रही हैं। एक ही सवाल है कि आखिर उन मासूमों की क्या गलती थी? क्यों उन्हें दवा के नाम पर जहर पीने के लिए मजबूर किया गया? हजारों सवाल हैं, लेकिन जवाब किसी के पास नहीं। जहरीला कफ सिरप पीने से बैतूल के रहने वाले निकलेश धुर्वे का 2 साल का बेटा निहाल, कैलाश यादव के 4 साल का बेटा कबीर किडनी फेल होने से मौत हो गई। परिवार का कहना है कि इन दोनों बच्चों का सर्दी खांसी होने पर परासिया के डॉक्टर प्रवीण सोनी ने इलाज किया था और दोनों बच्चों के प्रिस्क्रिप्शन में कोल्ड ड्रिप सिरप लिखा था। इसी तरह बैतूल में 2 बच्चों की मौत ने सबको झकझोर दिया। शहर शहर बच्चों की मौत पर सियासी तूफान उठा हुआ। कफ सिरप से जो घटना घटी है, हमने इस पर कार्रवाई करते हुए जो तमिलनाडु की फैक्ट्री थी उस फैक्ट्री की दवाइयों को भी बैन किया और 2 फैक्ट्री की और जानकारी आई है उनको भी हमने बैन करने के लिए लिखा है। और मैं मान के चलता हूँ कि जहाँ ये दवाइयाँ बनती है वहाँ की दृष्टि से सरकार को भी उनको हमने लिखा और भारत सरकार को भी लिखा कि इनके खिलाफ खासकर तमिलनाडु सरकार ने जो अपनी इस बात को माना कि वहाँ उस फैक्ट्री की जहाँ दवाई बनती थी वहाँ ये इस प्रकार की चीज़ों को भी पाया गया कि वो आपत्तिजनक थी। जिस तरह की परिस्थिति है, कांग्रेस पार्टी ने निर्णय लिया पूरे प्रदेश में जन जागरण अभियान इस सरकार के खिलाफ चलाएंगे। आरोप प्रत्यारोप के राजनीतिक लाभ हानि के लिए नहीं चलाएंगे। इस सरकार में जो दोषी उनको सजा मिलनी चाहिए और मुख्यमंत्री की संवेदनहीनता, ये शब्द मैं बार बार इसलिए बोलता हूँ, शासन स्तर पर भोपाल में इसको लेकर कोई मीटिंग अखबार में या मुख्यमंत्री की रोज की ब्रीफिंग में उनके कार्यक्रम में नहीं दिखी पिछले 8-10 दिन में। इस बीच जहरीले कफ सिरप का मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया। इसको लेकर एक जनहित याचिका दाखिल की गई, जिसमें ये सुनिश्चित करने के लिए कई कड़े कदम उठाने की मांग की गई है ताकि ऐसी त्रासदी दोबारा ना हो। टीम न्यूज़ नेशन। वैसे तमिलनाडु के ड्रग्स कंट्रोल डिपार्टमेंट ने
कोल्ड्रिफ्ट सिरप बनाने वाली कंपनी को 2 कारण बताओ नोटिस जारी किया है। इस दवा को कांचीपुरम की कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स बनाती है। आइए हम आपको बताते हैं कि ये सिरप कितने राज्यों में बैन है। कोल्ड्रिफ्ट को बैन करने वालों में पंजाब का नाम भी जुड़ गया है। इससे पहले उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, महाराष्ट्र, तमिलनाडु और केरल में ये जहरीली दवा बैन हो चुकी है। अगर आपको कोई इस दवा को खरीदने को कहता है तो इसे नहीं लेना है। सवाल है कि आखिर पूरे देश में कोल्ड्रिफ्ट बैन क्यों नहीं है। इस बीच कफ सिरप कांड पर केंद्र की एडवाइजरी आई है, जिसमें ये कहा गया है कि अगर 2 साल तक या इससे कम उम्र के हैं तो सिरप देने की जगह डॉक्टर घरेलू इलाज बताएं, और अगर बच्चे 2 साल से 5 साल के बीच हैं तो कफ सिरप देने से बचना चाहिए। जहां भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छिपे हैं दिव्य रहस्य और ज्योतिष देता है जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।